everyone, Janet and Janut. I hope you're all well. The Cook Studio ka ek naya song aa gaya hai. I thought the season has ended already because pichle do hafte se koi naya song nahi aaya tha, and then the new song came out yesterday. Chale sunte hain aur dekhte hain kaisa song hai. But I wonder ki do hafte kyun nahi release kiya. Could be ke T20 cricket ka jo World Cup ho raha hai uski wajah se inhone hold kiya ho. Now that the Pakistan team is out of the tournament, तो उन्होंने रिलीज कर दिया है. पाकिस्तान टीम चंगी नहीं कीती तुसी, कलेजा साड़ देता है. पर चले, इस सॉन्ग के वोकलिस्ट हैं मानू एंड अनुरल खालिद. अगेन न्यू नेम फॉर मी. आई डोंट थिंक कि मैंने इनके कोई सॉन्ग सुने हैं. अगर इन्होंने पहले कुछ गाया है तो प्लीज़ कमेंट में मेंशन करें. चलें ये अब सॉन्ग सुनते हैं एंड सी के कैसा है. Cook Studio, Season 15. What that cute puddle of water. I think two young se bachche hain dono. Anuval and Manu. ਫੇ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਵਿਖਾਵਾਂ ਦਿਲੋਂ ਰੁੱਸ ਗਈਆਂ ਚਾਵਾਂ ਤੇਰੀ ਯਾਦਾਂ ਚ ਬਿਕਰਾਂ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਸਜਾਵਾਂ ਸੁਣ ਵੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ ਹੁਣ ਛੁੱਪ ਗਈਆਂ ਰਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਖਾਬਾਂ ਚ ਤੱਕਿਆ ਸੀ ਲੈ ਹੁਣ ਦਿਨ ਵੀ ਨੀ ਚੜਿਆ ਤੇ ਦਿਲ ਚ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬਣੇ ਚ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਹੀ ਨੀ ਹੁੰਦੀ ਪਾਸੇ ਤੜਪਦੀ ਰੂਹ ਤੇ ਰਵੀ ਤੂੰ ਕਰੀਬ ਸੋਹਣੀ ਹਾਲੇ ਨਾ ਤੂੰ ਜਾ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਸੀਬ ਦੀਵੀ ਨਾ ਜਾਵੀ ਦੂਰ ਸਿਲਾ ਦਿੱਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੂੰ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਤਾਰੇ ਮੇਰੀ ਜਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਡਰੀ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਦਿਲ ਚ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਹਸਰਤ ਤੂੰ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮਰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਹੁਣ ਤੈਰੋ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇਰੇ ਉਸਣ ਉੱਤੇ ਮਰਦੇ ਹੱਸੀ ਰੋਸ ਕੀ ਕਰੀਏ ਸਜਣਾ ਬੋ ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਹੀ ਛੋਲ ਉੱਤੇ ਨੱਚਦੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਚ ਕਰੀਏ ਕੀ ਹੁਣ ਬੋ ਸਜਣਾ ਕਿਆ ਮੰਗੋ ਪੁੱਛਾਂ ਮੈਂ ਅਹਿਸਾਸ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਟਾਲਦੇ ਤੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਹੱਸਦੇ ਨੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਇਹ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚ ਫਸਦੇ ਨੇ ਜਾਵੇ ਜਾਨ ਸਾਡੀ ਕੱਢ ਜਾਵੇ ਸੱਜਣਾ ਏ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਵਸਣਾ ਹੀ ਚਾਵੇ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਲੈ ਲਿੱਤੀ ਏ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨੀ ਮੈਂ ਨੀ ਕੀਤੀ ਕਦੀ ਵੀ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਬਦਗੁਮਾਨੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਸੀ ਦਿਲ ਆਸਮਾਨ ਪਾਰ ਸੀ ਹਾਂ ਦੋ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਉਹ ਪਿਆਰ ਨਾ ਸੀ ਕਾਗਜ਼ੀ ਪਰ ਮੇਰੀ ਖਵਾਹਿਸ਼ ਤੂੰ ਕਰੀਏ ਕਿ ਹੁਣ ਬੋਸ
प्यार च करिए की सजना क्या Oh boy, seem like a sad ending. So I don't know what to say about this song. I like it, but I personally think that this song is not for everyone. It's definitely not good for all occasion. It's a mood song. मतलब इसको आपको सुनने के लिए अच्छा एक और चीज़ जो मैंने नोटिस किया है कुक स्टूडियो के इस सीज़न में जितने भी सॉन्ग्स आए थे वेरी कैची अपबीट सॉन्ग यू नो वेडिंग डांस के जो जितने इन्होंने बैक टू बैक ट्रैक्स निकाले हैं अगले साल तक तो कवर हो गया है हमारा वेडिंग सीज़न लेकिन ये सॉन्ग तो स्लो है विद अ वेरी सोलफुल मेलोडियस कॉम्पोजिशन And why I call it a mood song? Because इसको enjoy करने के लिए ना आपको एक different mood में आना पड़ता है You know, you have to set the right tone, set the right ambience, set the mood. You know, semi-dark room में या dim light में आप अकेले आंखें बंद करके आप you know ये song enjoy कर सकते हो या late night long drive में निकलो खाली सड़क और उस पर आप enjoy कर सकते हो This is not your एनी टाइम गो टू सॉन्ग कि आप लॉन्ड्री कर रहे हो ये गाना इन्जॉय करो आप खाना बना रहे हो वैक्यूम कर रहे हो सफाई कर रहे हो ये गाना इन्जॉय करो नहीं इसके लिए आपको यू हैव टू सेट द मूड फिर आप इन्जॉय कर सकते हो वोकल्स वर रियली गुड वेरी वेरी स्वीट स्पेशली अनुरल के जो वोकल्स हैं वेरी वेरी स्वीट साउंड करते हैं आई मीन दोनों के एक्चुअली मनु के भी और अनुरल के जो दोनों की जो वोकल्स हैं And overall, this whole video is very melodious to the ears and pleasing to the eyes. जो इसका backdrop set हुआ हुआ है, I think 80s और 90s के era की styling है और बड़े वो dark background में ये सब कुछ shoot हुआ हुआ है. तो honestly, मैं तो एक point पे आके I lost track of what was going on in the video because मैं वो गाने को enjoy कर रही थी because वीडियो को भी देखना और फिर सॉन्ग को भी सुनना समझना थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टिंग हो जाता है बाकी जो लिरिक्स है कॉम्पोजिशन है वोकल है एवरीथिंग यू नो कॉम्प्लीमेंट ईच अदर और सबने का बहुत एक राइट बैलेंस है थोड़ा सा अनुरल के जो वोकल्स में मुझे इट कुड बी मी मुझे थोड़ा सा उसकी उनके जो लिरिक को समझने में थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था इतनी क्लैरिटी नहीं थी उनके इट कुड बी Because the music was so overpowering, उस वजह से शायद थोड़े से जो उसके वोकल्स हैं बैठ रहे थे लेकिन वैसे बहुत बहुत उसकी सोलफुल एक टोन है अनुरल की मनु इज गुड टू और सुनने में भी अच्छे हैं दोनों दिखने में भी अच्छे हैं आई वुड लाइक टू नो दोनों की कोई और यू नो कॉम्पोजिशन आई है बाकी वीडियो इटसेल्फ एज आई मेंशन कि मैंने बहुत गौर से नहीं देखी लेकिन दो चीज़ें जो है दैट कॉट माई आई राइट अवे एक तो जब वो वीडियो स्टार्ट होती है यू नो व्हेन द यू नो कैमरा पैन्स टू पडल ऑफ वाटर है यू नो पानी का जो थोड़ा सा दिखाया है वहाँ से वो ऊपर आता है कैमरा और वो एक लॉन्ग शॉट दिखाया है मूविंग ट्रेन का दैट वाज अमेजिंग नाइट के बैकड्रॉप में एक ट्रेन जा रही है वो लॉन्ग शॉट बहुत जबरदस्त था बाकी स्टाइलिंग सेट हमेशा ही अच्छे होते हैं कुक स्टूडियो के इस दफ़ा भी अच्छे थे डिफरेंट था थोड़ा सा वो डार्क इन्होंने एम्बियंस क्रिएट किया था बट इट वॉज कॉम्प्लीमेंटिंग द सॉन्ग बिकॉज सॉन्ग इज अबाउट अनसेड वर्ड अनएक्सप्रेस्ड फीलिंग्स unshared emotions तो यू नो एक वो फॉर लॉन्गिंग वाली फील या वाइब देनी होती है तो द वीडियो डिड जस्टिस टू इट बहुत अच्छा था और एक चीज़ मैंने नोटिस किया कि अच्छा ये सॉन्ग भी पंजाबी में था और कुक स्टूडियो के इस सीज़न के जो तकरीबन सारे सॉन्ग्स हैं वो रीजनल सेंट्रिक हैं लाइक पहला सॉन्ग आई आई वो सिंधी में था उसके बाद आई थिंक सारे सॉन्ग जो है पंजाबी में हैं मुझे कोई उर्दू का सॉन्ग शायद मैंने नहीं सुना इस सीज़न का
तो अच्छा है, हमारी रीजनल लैंग्वेजेस को भी प्रमोट होना चाहिए, डायलैक्ट इसके अलावा अलग से हैं, तो उन सब पे सॉन्ग बनने चाहिए. एंड आई एम ग्लैड के कुक स्टूडियो इज टचिंग दोज लाइंस एज वेल. और क्या रह गया, कंपोजिशन अच्छी थी, सेट अच्छे थे, स्टाइलिंग द बेटेस्ट थी, लिरिक्स अभी अगेन बिकॉज मैंने फर्स्ट टाइम सुने तो मुझे बहुत, मैंने गौर से लिरिक्स नहीं सुने, लेकिन वोकल्स इतने ज़बरदस्त थे कि वो कानों को बहुत अच्छे लग रहे थे सुनने के लिए. बट अगेन मैंने कहा ना कि दिस सॉन्ग इज़ नॉट फॉर एवरी वन एंड नॉट फॉर ऑल ओकेजन, तो यू हैव टू गिव इट अ ट्राई और टू बिकॉज इवेंचुअली इट ग्रोज ऑन यू. शायद पहली दफ़ा आपको इतना वो क्लिक नहीं करे अनलेस यू आर इन द राइट मूड, लेकिन ओवर द टाइम यू लव इट. बाकी आप पे है, आप देखें और कमेंट में बताएं कि कैसा लगा. कुक स्टूडियो हैज डन अ ग्रेट जॉब और हमारा जो प्रोडक्शन टैलेंट है वो तो शुरू से ही बहुत ज़बरदस्त है. तो गुड जॉब कुक स्टूडियो, द एंटायर टीम, बैड कुक स्टूडियो, प्लीज़ गेट ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री एंड ह्यूमैनिटी. एंड लेट प्रे फॉर पीस, हारमोनी एंड टॉलरेंस and make this world a better place to live. Bye.